अस्सलाम गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है, बिल्कुल हेवन है। इस वक्त जो है वो पिंडी में तेज़ किस्म की हवा चल रही है और जो काली घटाएं जो हैं वो छा चुकी हैं। इस वक्त बहुत तेज़ हवा चल रही है, आप देख सकते हैं। हवा चल रही है बहुत तेज़। चैक ये मज़े। पीछे मेरे दरख्त है जो इस वक्त फुल ये ऐसे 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 मज़ा आ रहा है। ये और मैं आपको ये बात है, ये देखें। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड, ओह यस, ओके, दैट्स इट, ओके, थैंक यू एवरीवन। ओह ओके, बाय, अस्सलाम वालेकुम।